अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आप लोगों को जो है Qmobile गुरु 2 इसका जो है बूट की आपको बताऊंगा कि बूट की इसका क्या है, सीपीयू आपने कौन सी सेलेक्ट करनी है। Qmobile गुरु 2 तो यहाँ पे जो है आप SCR में आके CM2 में जो है SCR में आके आपने सीपीयू सेलेक्ट करनी है। नीचे वाले ये ई वाला E000 ये सीपीयू हमने सेलेक्ट करनी है और फिर आप आइडेंटिफाई पे क्लिक करें और बूट की जो है इसकी वो आपको मैं बता देता हूँ। ये पकड़ें, बैटरी आप इंसर्ट करें फ़ोन में और ये तीनों बटन जो है *0# ये तीनों आपने इकट्ठे पकड़ने और केबल लगानी है। आप कंप्यूटर में देखें जाके, आपने छोड़नी नहीं है तीनों बटन। बूट डन, ये देखिए। ओके, अल्लाह हाफिज़।